हेलो फ्रेंड्स, माई सेल्फ रसिका पगारिया फ्रॉम अरहम कॉलेज. इन लास्ट लेक्चर वी स्टडीड अबाउट द एजेंसीज ऑफ पॉलिटिकल सोशलाइजेशन. राइट, पॉलिटिकल सोशलाइजेशन क्या है? ये एक प्रोसेस है बाय विच पॉलिटिकल कल्चर इज ट्रांसमिटेड इवन इन अ गिवन सोसाइटी. इट ऑकर्स एज बोथ द इंडिविजुअल एंड एट कम्युनिटी लेवल एंड इट एक्सटेंड beyond the acquisition of political culture to encompasses the learning of more sophisticated political ideas and orientation. Political socialization is a lifelong process and variety of individual and institute contribute to its shaping effect. For example, individuals are politically socialized by such group as their family, peer and social class. Right? The basic of nature of their operation and impact they are being against being classified into formal and informal ones. The formal agents are functioning with clear intentions such as school, government, etc. The political socialization takes place through the informal agencies are more or less indirectly. Generally, the agent do not the political ideas of you directly to the member of the society. Then interpersonal agent. Interpersonal agent of political socialization are as follow. Family. The first and the most powerful agent of political socialization is the family, which directly or indirectly influence the process of socialization. It is the family that has a distinctive power to shape the attitude towards the authority. A family makes collective decision, and for a child, this decision may be authoritative in nature, and failure to comply with the decision may result in punishment. On the other hand, an early experience with participation in family decision-making process will increase the child's sense of political competency as well as provide it with skills for political interaction and make it more likely to participate in politics as an adult. The family also shapes the political attribute by placing the individual in a vast social world, establishing ethnic, linguistic and religious tie and social classes, pronouncing cultures and educational standards and directing occupational and economic aspiration. It is also observed that political activism in women affect the family function as a socializing agent. Education to a great extent reduces the apathy of the people towards politics, thereby making them observe the action carefully. First, the family is only agent that meets the physical and emotional need of child through its love, which makes the child depend on the family for long life. Second, child have a natural tendency to imitate their parents. Third, the familiar environment also influences the child. Saipachi, as a family, has some neighbors and friends read the same newspaper and attend the same radio and TV program. All this tends to bring about uniformity of opinion with children and likely to share with their parents. Then peer group. Though the family is undoubtedly the most powerful agent of socialization, another important unit that shapes political attitude is peer group, including childhood playgroup, friendship colleagues and small work groups wherein the membership view and have close tie. Individuals are likely to adopt or accept their friends' view either because they respect them or want to be like them. High school goer may prefer to join a college because the friends with whom they identify themselves have chosen to attend that college. In such case, an individual try to modify their interest to that of another so as to able to acquire acceptance from the group. The influence of peer group become dominant when young people turn to become more independent of the influence of their parents. Their organizational agent in that we saw first one, school and educational institution. Educated person are likely to be more active and have an impact on the government. They are aware of the political situation and they pay attention on the government. Educational institutions mein kya aata hai?
वो बच्चों को नॉलेज देते हैं अबाउट द पॉलिटिकल प्रोसेस कैसा होता है नेशन में एंड ऑल. तो क्या है, स्कूल ट्रांसमिट द वैल्यूज एंड एटीट्यूड ऑफ द सोसाइटी. कॉलेज एंड यूनिवर्सिटी एजुकेशन में ऑल्सो ब्रिंग इन न्यू वैल्यूज एंड हेल्प इन द फॉर्मेशन ऑफ रेडिकल एटीट्यूड. फिर उन्होंने साउथ अफ्रीका में बोला है, साउथ अफ्रीका में किस तरह से ब्लैक एंड वाइट में डिफ्रेंशिएट हुआ करता था, राइट. एंड ये डिफ्रेंशिएट क्या है, इट इज़ डन बाय द पेरेंट्स एंड सिबलिंग दैट ब्लैक्स आर इन्फीरियर. दस स्कूल यूजुअली कन्फर्म्स द एटीट्यूड एंड स्ट्रेंथन द बिलीफ सिस्टम ऑफ द चिल्ड्रन. देन रिलीजियस इंस्टीट्यूशन. रिलीजन ऑफ द वर्ल्ड हैव ट्रेमेंडस इम्पैक्ट ऑन द माइंड ऑफ द पीपल. दे हैव द ये जो रिलीजन है उसका क्या रहता है, उसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट रहता है ऑन द माइंड ऑफ द पीपल. दे हैव द पावर टू इन्फ्लुएंस मोर वैल्यू विच इनएविटेबली हैव पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस. सी उसे क्या है, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल रहते हैं. क्यों, दे हैव मोर वैल्यू विच हैव एन पॉलिटिकल इम्प्लीकेशंस. Most of the religious leaders regard themselves as a teacher and their followers usually attempt socialization of children through schooling and socialization convert of all ages through preaching and religious service. See, most of the religious leader क्या है, they वो क्या करते हैं, they regard themselves as, वो खुद को teacher बोलते हैं और वो क्या करते हैं, they usually follow socialization of children through schools and socialization converts. ऑफ ऑल इज थ्रू प्रीचिंग एंड रिलीजियस सर्विस. से उनको प्रॉपर रिलीजन सर्विस वगैरह देते हैं तो क्या होता है, दे बिहेव इन दैट प्रॉपर वे. द चर्च ऑल्दो इट सिस्टमैटिकली टीचर्स वैल्यू इज नॉट इन अ पोजिशन टू कंट्रोल द पॉलिटिकल सिस्टम. सी चर्च में क्या होता है, चर्च में अपने को बहुत से पॉलिटिकल वैल्यूज वगैरह पता चलते हैं. तो इससे क्या होता है, चर्च में पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में कुछ नहीं पता चलता है. चर्च में अपने को अच्छे वैल्यूज़ मिलते हैं, सब मिलते हैं, बट पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं देती है. सो द इमर्जेंस ऑफ रिलीजियस फंडामेंटलिज्म ऑल्सो हैज़ अ मेजर इम्पैक्ट ऑन द मुस्लिम वर्ल्ड. सी सो ये जो रिलीजन फंडामेंटल्स है इसका क्या है, इसके ऊपर इसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है ऑन द मुस्लिम वर्ल्ड एंड इन रिसेंट टाइम्स has been a deciding factor in shaping the politics of Islamic countries and others as well. See, and in recent times क्या है, it has been a deciding factor. ये एक deciding factor से in shaping the politics of Islamic countries and others as well. See, religion कितना important role play कर रहा है यहाँ पे, right? Then the workplace, political socialization also depend upon the job, the workplace and the nature of employment. See, political socialization किस पर depend करता है, upon your workplace. लाइक आप कौन सी जगह पर काम कर रहे हो, क्या job कर रहे हो और आपका nature of employment क्या है, right? आप किस हिसाब से employed हो, it is as per your capability, it is as per your capacity. आप किस हिसाब से आपको employment है यहाँ पर, all this affect the पॉलिटिकल सोशलाइजेशन. इन सब का असर होता है अपने पे. जॉब्स बी इट फॉर्मल और इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन प्रोवाइड फॉर बिल्डिंग यूनियन प्रोफेशनल एसोसिएशन. सी जॉब्स, फिर जॉब्स फॉर्मल रहो या इनफॉर्मल रहो, आप जॉब कहाँ पर भी करो, इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन में करो या फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन भी करो, ये क्या है, आपको एक ट्रेड यूनियन रहता ही है. इट प्रोवाइड्स फॉर बिल्डिंग यूनियन, राइट. प्रोफेशनल एसोसिएशंस रहते हैं, प्रोफेशनल एसोसिएशन यानी क्या, डॉक्टर्स का एसोसिएशन रहता है, ट्रेड यूनियन का एसोसिएशन रहता है, टीचर्स का एसोसिएशन रहता है. ऐसे आप जो भी प्रोफेशनल्स में हो उस हिसाब से एसोसिएशंस रहते हैं एंड द लाइक विच एक्ट एज एन इफेक्टिव मीन्स ऑफ पॉलिटिकल सोशलाइजेशन. सी और ये सारे क्या होते हैं, ऑल दिस एक्ट एज एन इफेक्टिव मीन्स ऑफ पॉलिटिकल सोशलाइजेशन. Moving towards the next page, individuals identify themselves with the group and become sensitive to the norms of the group and evaluate its action according to their opinion of what is good for the group and what it stands for. इंडिविजुअल क्या करता है यहाँ पे, इंडिविजुअल अपने हिसाब से एक ग्रुप आइडेंटिफाई करता है, बाबा मैं कौन से ग्रुप में फिट हूँगा,
कौन सा ग्रुप मेरे लिए अच्छा है, वो क्या होता है इंडिविजुअल, ही ट्राइज टू फिट इन दैट ग्रुप एंड वो उस ग्रुप में सेंसिटिव अपने और उस ग्रुप का एक हिस्सा बन जाता है. इट बिकम्स सेंसिटिव टू द नॉर्म्स ऑफ द ग्रुप एंड इवेलुएट इट्स एक्शन, और हिसाब से वो एक्शन लेता है, उस हिसाब से अपने ओपिनियन बनाता है. ओपिनियन किस बारे में कि क्या सही है ग्रुप के लिए, वो ग्रुप किस लिए बना है एंड ऑल. सी अभी जो अभी कोई बैडमिंटन खेलने जाता है तो एक बैडमिंटन ग्रुप बन जाता है. बैडमिंटन ग्रुप क्यों बना, ताकि रोज़ सुबह अपन सब लोग मिलकर बैडमिंटन खेलें, वी हैव सम गुड हेल्थ राइट, एक अच्छी अपना हेल्थ भी अच्छा रहेगा और अपन एक स्पोर्ट्स भी खेला जाएगा. तो क्या है, तो किसी ना किसी रीज़न से कोई ना कोई तो ग्रुप ज्वाइन करता है और उस हिसाब से एक्शन लेते हैं एंड दे हैव सम गुड ओपिनियन फॉर दैट ग्रुप ऑल्सो एंड वॉट इट स्टैंड फॉर. और किस लिए ग्रुप बना है, वन ऑफ द पावरफुल सोशलाइजिंग एक्सपीरियंस फॉर अ वर्कर और अ लेबर इज पार्टिसिपेटिंग इन कलेक्टिव बार्गेनिंग. एक पावरफुल सोशलाइजिंग एक्सपीरियंस फॉर द वर्कर क्या है और लेबर के लिए क्या है, इट इज़ पार्टिसिपेटिंग इन कलेक्टिव बार्गेनिंग. क्या है, वी शुड पार्टिसिपेट इन द कलेक्टिव बार्गेनिंग. बाय दिस वर्कर्स लर्न दैट दे कैन शेप देयर फ्यूचर बाय टेकिंग प्रॉपर डिसीजन. इससे वर्कर्स क्या लर्न करते हैं, वर्कर्स लर्न करते हैं कि बाबा दे कैन शेप देयर फ्यूचर, वो अपना फ्यूचर अच्छे से बना सकते हैं अगर वो प्रॉपर डिसीजन लिया जाएंगे तो. एंड ऑल्सो गेन नॉलेज अबाउट स्पेसिफिक स्किल्स सच एज पिक्टेटिंग डेमोन्स्ट्रेशन एक्सेट्रा. सी और वैसे उनको एक अच्छा खासा नॉलेज भी आ जाएगा. नॉलेज किस लिए, नॉलेज अबाउट स्पेसिफिक स्किल्स सच एज पिक्टेटिंग डेमोन्स्ट्रेशन एक्सेट्रा. मैनी ऑफ द ऑक्यूपेशनल्स एंड प्रोफेशनल एसोसिएशन हैव द पावर टू अफेक्ट पॉलिटिकल एटीट्यूड्स इन मॉडर्न सोसाइटीज. बहुत से ऑक्यूपेशनल एंड प्रोफेशनल एसोसिएशंस भी रहते हैं राइट, इनफैक्ट है जो इतने पावरफुल रहते हैं दे कैन अफेक्ट द पॉलिटिकल एटीट्यूड इन मॉडर्न सोसाइटी. वो पॉलिटिकल एटीट्यूड भी चेंज कर सकते हैं अपने मॉडर्न सोसाइटी में, मतलब वो इतने पावरफुल होते हैं. दिस एसोसिएशंस विद अ लार्ज नंबर ऑफ मेंबरशिप ऑलवेज डिफाइन देयर मेंबर्स इकोनॉमिक एंड प्रोफेशनल इंटरेस्ट. सी ये जो एसोसिएशन है वो अपने बहुत से मेंबर्स के साथ क्या करता है, ऑलवेज दे डिफाइन देयर मेंबर्स इकोनॉमिक एंड प्रोफेशनल इंटरेस्ट. किस पे ध्यान देते हैं, ये जो एसोसिएशंस बड़े बड़े एसोसिएशंस बनते हैं उनका क्या काम है, टूडे उनके मेंबर्स के इकोनॉमिक एंड प्रोफेशनल इंटरेस्ट की और ध्यान देना, मेंबर्स का प्रोफेशनल इकोनॉमिक इंटरेस्ट पे ध्यान देना और इस हिसाब से काम करने का. नेक्स्ट पॉइंट इज द मास मीडिया. कम्युनिकेशन एक्ट एज अ लिंक बिटवीन मॉडर्न सोसाइटीज इंफॉर्मेशन अबाउट इंसिडेंट्स और इवेंट्स इन एनी वे ऑफ वर्ल्ड रिएक्ट एवरीबडी एंड बिकेम जनरल नॉलेज इन जस्ट अ फ्यू आवर्स. सी कम्युनिकेशन क्या है, कम्युनिकेशन इट एक्ट्स अ लिंक बिटवीन. कम्युनिकेशन क्या, एक ये लिंक बनता है बिटवीन मॉडर्न सोसाइटी इंफॉर्मेशन और अबाउट द इवेंट. फिर वो इवेंट किसी भी वर्ल्ड में रहो, कुछ भी रहो राइट, कम्युनिकेशन अगर प्रॉपर कम्युनिकेशन रहा तो क्या है, वो इवेंट वगैरह क्या है ये सबको पता चलता है ना. जैसे कि देखो अभी कुतुब मीनार फेस्टिवल रहता है, ये पूरे वर्ल्ड को पता है राइट. वैसे ही एशियन फेस्टिवल रहता है, पूरे वर्ल्ड को पता है. और इस एशियन फेस्टिवल में क्या है, लोग कहाँ कहाँ से वर्ल्ड के हर कॉर्नर से आते हैं. तो क्या है, कम्युनिकेशन क्या है, ये एक लिंक है. इट इज़ अ लिंक बिटवीन द मॉडर्न सोसाइटी इंफॉर्मेशन अबाउट इंसिडेंट्स और इवेंट इन एनी पार्ट ऑफ द वर्ल्ड रिचेस एवरीबडी एंड बिकम्स जनरल नॉलेज इन जस्ट अ फ्यू आवर्स. सी लोगों को उसके बारे में नॉलेज मिलता है और फ्यू आवर्स में ही मिल जाता है जस्ट बाय यूजिंग द मीडिया. सी मास मीडिया को यहाँ पे इम्पोर्टेंस दिया है. और मास मीडिया कितना इम्पोर्टेंस है ये अपन ने शायद लास्ट ईयर लास्ट सेमेस्टर में पढ़ा था. मास मीडिया के ऊपर पूरा एक बुक था ना लास्ट सेमेस्टर, उसमें अपन ने देखा था मास मीडिया कितना इम्पोर्टेंट रोल करता है. मच ऑफ द वर्ल्ड टुडे रिएक्ट इन द सेम वे टू द सेम इवेंट एंड इज ऑल्सो मोटिवेटेड बाय सिमिलर टेस्ट. सी बहुत सा वर्ल्ड क्या है, आज उसी तरह से रिएक्ट करता है और उसी तरह से मोटिवेट होता है.
This is made possible only because of mass media that includes radio, television, magazines, newspaper and the like. See, अब ये पॉसिबल कैसे होता है? ये सारे वर्ल्ड के हर कॉर्नर तक इंफॉर्मेशन पहुँचती है. कैसे पहुँचती है? इट इज़ जस्ट बिकॉज ऑफ मास मीडिया, जिसके अंदर रेडियो, टेलीविजन, मैगजीन, न्यूज़पेपर ये सब आते हैं. द इफेक्ट ऑफ मास मीडिया इन द सेम इरिस्पेक्टिव ऑफ द यंग और द ओल्ड और वेदर वन लिव्स इन रूरल एंड अर्बन एरिया. अभी जो इफेक्ट ऑफ मास मीडिया क्या है, ये भी क्या है, ये सेम है. इफेक्ट ऑफ मास मीडिया इज सेम इरिस्पेक्टिव ऑफ यंग और ओल्ड, वेदर आप बूढ़े रहो, जवान रहो, यू लिव इन रूरल एरिया और इन अर्बन एरिया. मास मीडिया का इफेक्ट हर जगह आपको दिखेगा, हर वर्ल्ड के हर कॉर्नर में दिखेगा मास मीडिया का इफेक्ट आपको. हाउएवर द नेचर ऑफ मास मीडिया इज़ नॉट यूनिफॉर्म इन ऑल सोसाइटी. सी, ये जो नेचर ऑफ मास मीडिया क्या है, इट इज़ नॉट सेम इन ऑल सोसाइटी. बराबर है, हर सोसाइटी में सेम है क्या मास मीडिया का इफेक्ट? नहीं, हर सोसाइटी में मास मीडिया का इफेक्ट अलग अलग होता है. बराबर है ना? द कंपोजिशन ऑफ सोसाइटी एंड द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेज विद इन द सोसाइटी एक्सटेंड एंड इन्फ्लुएंस ऑन अ रोल प्लेड बाय अ मीडिया. सी, अभी सोसाइटी किस हिसाब से, उधर रिसोर्सेज किस हिसाब से डिस्ट्रीब्यूट हुआ है, ये सब अपने को कैसे पता चलता है? ऑल दिस वी गेट इन्फॉर्मेशन थ्रू द मास मीडिया. मोस्ट ऑफ द टाइम मास मीडिया रिप्रेजेंट द व्यू एक्सप्रेस्ड बाय द इकोनॉमिकली डोमिनेंट सेक्शन ऑफ द सोसाइटी. सी, मोस्ट ऑफ द टाइम क्या है, ये जो मास मीडिया है, इट रिप्रेजेंट्स द व्यू एक्सप्रेस्ड बाय द इकोनॉमिकली डोमिनेंट सेक्शन ऑफ द सोसाइटी. अ कंट्रोल्ड सिस्टम ऑफ मीडिया socializes the individual politically, while a free press or media propagated different set of values, thus having a tremendous influence on the political behavior of the individual. See, a control system of media kya hai? It socializes the individual politically, where press ko puri freedom di jayi hai, ya fir media propagates different sets of values, thus having a tremendous influence on the political behavior of the individual. However, one cannot assert that media is only source of information, as they collect the news from different sources and systemize them and transmit them to the masses. See, अभी क्या बोल रहे हैं यहाँ पे ये लोग? However, क्या है, सब कुछ अपन मीडिया को दोष नहीं दे सकते, क्योंकि मीडिया से अपने को बहुत सी इन्फॉर्मेशन भी मिलती है, अपने को बहुत सी न्यूज़ मिलती है, और वो अलग अलग सोर्सेस से मिलती है. मीडिया के पास भी न्यूज़ अलग अलग सोर्सेस से आती है, उस हिसाब से वो सिस्टमैटिकली अपने को प्रेजेंट करते हैं और वो सारा लोगों तक सिस्टमैटिकली पहुँचाते हैं. द इंफॉर्मेशन फर्स्ट ओरिजिनेट एट द गवर्नमेंटल लेवल, whereby the officials or political leader and the mass media give their own interpretation and provide information to the people. See, the information kya hai? The information first originate at the governmental level. Information sabse pehle kahan thi hai? It first originate at the governmental level. Phir uske baad wo officers ke paas jati hai, phir political leaders ke paas jati hai, उसके बाद मास मीडिया के पास जाती है, और फिर मास मीडिया क्या करता है, अपने को लोगों तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाता है. दस मास मीडिया नॉट ओनली एक्ट एज अ एजेंट ऑफ सो, ये जो मास मीडिया है सिर्फ एजेंट के जैसा काम नहीं करता है, बट ऑल्सो एन इंस्ट्रूमेंट यूज्ड बाय वेरियस एजेंट ऑफ पॉलिटिकल सोशलाइजेशन. बट क्या है, ये एक इंस्ट्रूमेंट है विच इज़ यूज्ड बाय वेरियस एजेंट्स ऑफ पॉलिटिकल सोशलाइजेशन. मास मीडिया to a larger extent is however not a primary socializing agent. See, mass media ko kya bol rahe hain, bahut zyada extent tak kya hai, it is not a primary socializing agent, it only strengthens the already established orientation. See, wo kya karta hai, it only strengthens the already established orientation, it informs
and interprets in order to maintain the status quo. See, mass media क्या करता है, it act as an information का एक सोर्स है और जो भी ऑर्डर है वो अपने तक पहुँचाने का और सबका स्टेटस मेंटेन करने का. स्पेशलाइज्ड पॉलिटिकल इनपुट स्ट्रक्चर, स्पेशलाइज्ड पॉलिटिकल इनपुट स्ट्रक्चर आर एज फॉलो. पॉलिटिकल पार्टीज, पॉलिटिकल पार्टीज प्ले अ क्रूशल रोल इन द एंटायर प्रोसेस ऑफ पॉलिटिकल सोशलाइजेशन. सी पॉलिटिकल पार्टीज क्या है, दे प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन द प्रोसेस ऑफ पॉलिटिकल सोशलाइजेशन. वॉट दे डू, दे ट्राई टू मोल्ड द प्रेफरेंस ऑफ द पीपल अरोज दोज हु आर एपेटेटेड टू पॉलिटिक्स एंड ट्राई टू फाइंड न्यू इशूज एज दे मोबलाइज द मास्टर्स फॉर सपोर्ट. सी ये क्या करता है, वो क्या कर रहे हैं यहाँ पे, पॉलिटिकल पार्टीज वो लोगों को मोल्ड करते हैं ताकि उनको लोग प्रेफरेंस दें और उस हिसाब से अपना वो पॉलिटिकल पार्टी सेटअप करते हैं. फिर वो नए नए इश्यूज लोगों के सामने लाते हैं और वो इश्यूज को डील करने को या फिर वो इश्यूज को सॉल्व करेंगे करके प्रॉमिस करते हैं. दो पार्टीज डिफर इन द आइडियोलॉजीज एंड क्राइटेरियाज द रूलिंग गवर्नमेंट. जो भी पॉलिटिकल पार्टीज क्या है, वो अपने आइडियोलॉजीज बताती है, देखो हमारी आइडियोलॉजी ऐसे है, हम ऐसे काम करेंगे, वैसे काम करेंगे. और वो जो सामने की जो रूलिंग पार्टी रहती है, उनके अपोजिशंस में जो भी रहते हैं, उनको वो हमेशा क्रिटिसाइज करते हैं. बट दे ऑफन सपोर्ट द बेसिक स्ट्रक्चर एंड प्रोसेसेस ऑफ द एंटायर पॉलिटिकल सिस्टम. सी वो क्या करते हैं, वो हमेशा बेसिक जो स्ट्रक्चर है उसको सपोर्ट करते हैं एंड दे प्रोसेसेस द एंटायर पॉलिटिकल सिस्टम. A continuous flow of party activity and elections after every few years keep the citizen always involved in the electoral process which increases their participation. See, अभी पार्टी कंटिन्यूली कुछ ना कुछ तो एक्टिविटी करती रहती है, इलेक्शंस वगैरह कंटिन्यू होते रहते हैं, तो क्या है सिटीजन को, क्या है सिटीजन हमेशा ये इलेक्ट्रल प्रोसेस में इन्वॉल्व होता रहता है और अपना पार्टिसिपेशन बढ़ाते जाता है. समटाइम द एक्ट ऑफ पॉलिटिकल सोशलाइजेशन टेकन अप बाय द पॉलिटिकल पार्टीज हैज़ डिविसिव टेंडेंसीज ऑल्सो. बहुत बार क्या आता है, ये जो एक्ट ऑफ पॉलिटिकल सोशलाइजेशन क्या है, ये जो पॉलिटिकल पार्टीज लेती है उसका अलग अलग रूप भी रहता है, अलग अलग फॉर्म में रहते हैं. दे हैव द पावर टू डिवाइड पीपल ऑन द लाइफ ऑफ ऑन द लाइन ऑफ क्लासेस लैंग्वेज रिलीजन एथेंटिसिटी एंड रेसेस एंड मेक सिटीजन मोर अवेयर ऑफ देयर डिफरेंसेस. सी ये जो पॉलिटिशियंस रहते हैं उनके पास पावर रहता है, वो लोगों को डिवाइड करना अच्छे से जानते हैं. डिवाइड कौन से बेसिस पे, ऑन द बेसिस ऑफ क्लास लैंग्वेज रिलीजन इंटेंसिटी रेस एंड मेक सिटीजन अवेयर ऑफ देयर डिफरेंसेस. लोगों को अवेयर करके देखें, देखो तुम इन सबसे अलग हो. इट इज़ दिस डिविजिव एबिलिटी दैट मेक्स कंट्रीज ऑप्ट फॉर अ सिंगल पार्टी सिस्टम देन कॉम्पिटेटिव पार्टी सिस्टम. सी इट इज़ दिस डिविजिबिलिटी, ये एबिलिटी है जो कंट्री अडॉप्ट करती है, सो दैट एक सिंगल पार्टी सिस्टम रहनी चाहिए एंड देन द कॉम्पिटिटिव पार्टी सिस्टम, लाइक एक पार्टी सिस्टम उनके साथ उनका कॉम्पिटिटिव रहता है. इन कम्युनिस्ट नेशन एंड इन मैनी प्री इंडस्ट्रियलाइज कंट्रीज गवर्नमेंट अडॉप्ट अ सिंगल पार्टी इन ऑर्डर टू इनकुलेट कॉमन एटीट्यूड ऑफ नेशनल यूनिटी सपोर्ट टू गवर्नमेंट एंड एन आइडियोलॉजिकल एग्रीमेंट. सी इन कम्युनिस्ट नेशन क्या है और बहुत से प्री इंडस्ट्री कंट्री में क्या है, गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट एक सिंगल पार्टी अडॉप्ट करती है सो दैट दे हैव सम कॉमन एटीट्यूड ऑफ नेशनल यूनिटी, गवर्नमेंट को सपोर्ट करे एंड एन आइडियोलॉजिकल एग्रीमेंट. अ सिंगल पार्टी एंड अ कंट्रोल्ड मीडिया आर पोटेंट. सी एक सिंगल पार्टी होनी चाहिए और वो मीडिया कंट्रोल करनी चाहिए. द मीडिया प्रेजेंट्स अ सिंगल ओपिनियन एंड द पार्टी एक्टिविटी रीइन्फोर्सेस द पर्सपेक्टिव बाय इन्वॉल्विंग द एक्टिविटीज मोर एक्टिवली एंड पर्सनली. सी अभी हर कोई एक्टिविटी अच्छे से करे और पर्सनली करे. इन मल्टी पार्टी एंड एस्पेशली डेमोक्रेटिक कंट्रीज ईच पॉलिटिकल पार्टी सोशलाइज द इलेक्टोरेट इन अ वे इट लाइक्स एंड मेक देम पार्टिसिपेट इन पॉलिटिकल एक्टिविटीज. सी यहाँ पे क्या हो रहा है, सॉरी यहाँ पे जो भी पार्टीज है वो क्या कर रही है, वो अपना काम अच्छे से कर रही है. इट इज़ ट्राइंग टू इन्फ्लुएंस वन इंडिविजुअल तो उस पार्टी के बारे में सोचे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली. सच इन्फ्लुएंस इज़ यूजली एक्सरसाइज थ्रू
वॉल पोस्टर्स, कैंपेन, प्रोपेगेंडा एंड कैनवासेस, ये सब कैसे इन्फ्लुएंस करती है? वो पोस्टर्स लगाते हैं, कैंपेन लेते हैं, कैनवासिंग करते हैं, पोस्टर्स देखते हैं ना आप, वही सारा। सेकेंड इज़ द इंटरेस्ट ग्रुप। इंटरेस्ट ग्रुप नीदर हैव एनी पॉलिटिकल करेक्टर नॉर डू दे इम्पार्ट एनी पॉलिटिकल एडुकेशन टू द मासेस। सी, जो इंटरेस्ट ग्रुप है उनका ना ही कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड रहता है, ना ही पॉलिटिकल एडुकेशन रहता है टू द मासेस। इट इज़ मेयर पार्टिसिपेशन इन द अफेयर दैट गिव्स मेंबर अपॉर्चुनिटी टू बिल्ड एन ओरिएंटेशन टूवर्ड्स पॉलिटिकल एक्टिविटी। सी, ये खाली एक पार्टिसिपेशन रहता है मेंबर का और उनको एक अपॉर्चुनिटी देती है सो दैट दे डू द पॉलिटिकल एक्टिविटी प्रॉपर वे। दस इट कैरियोज एन अनइंटेंशनल लैंटर्न पॉलिटिकल सोशलाइजेशन। देन ट्रेड यूनियन, दो नॉन पॉलिटिकल इन कैरेक्टर, ट्रेड यूनियन हैव बीन एस्टेब्लिश टू कैरी आउट पॉलिटिकल एडुकेशनल एंड मोबिलाइज पीपल अलॉन्ग विद अदर एक्टिविटी। सी, दो नॉन पॉलिटिकल, ट्रेड यूनियन क्या है, दे आर नॉन पॉलिटिकल इन कैरेक्टर, बट फिर भी वो एक पॉलिटिकल एडुकेशनल है और वो लोगों की भलाई के लिए एक्टिविटी करते हैं। अ लेबर यूनियन इज ऑलवेज कंसर्न विद द मटेरियल बेनिफिट ऑफ द मेंबर ऑफ द यूनियन एंड ऑल्सो एम्स एट इन्वॉल्विंग इट्स मेंबर्स इन पॉलिटिकल एक्शन एंड गिव्स देम पॉलिटिकल एडुकेशन। सी, ये जो लेबर यूनियन क्या है, वो हमेशा उसके जो मेंबर्स हैं उनकी भलाई के लिए काम करता है और उनका एक ही एम रहता है कि बाबा वो हर एक्शन अच्छे से करें और लोगों को एडुकेट प्रॉपरली करें। सी, विल वाइंड अप अवर लेक्चर हियर, इन नेक्स्ट लेक्चर विल फिनिश दिस topic. Meanwhile, you can read the topic well. If you have any doubt, you can mail me on my mail ID. My mail ID is rasika.pagaria@arahamedu.in. Thank you.